दादा मेरे पास पैसे नहीं है, लो क्रेडिट कार्ड लो और मुझे चरगोदा खिला दो। फोन पे होगा, कैश होगा, इसका हम क्रेडिट कार्ड मेरा नहीं चलता है। नहीं चलता? नहीं चलता। अच्छा लगा दो मुझे चरगोदा तो लगा दो। ये देखो भाई, ओए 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 ओए, ये कौन सा बकरे का है ना? ये हाँ बकरे का है। प्योर बकरा होता है? तो आदमी का होता है। अच्छा सॉरी सॉरी भाई, लगा दो। बोल रहे ये भाई काट दिया, ये देखो भाई। अब इसके बाद अब ये देखो दादा, इसमें क्या डाल लो? ये चोल चोल झोल। अब ये तैयार हो गया? तैयार हो गया। कितना रुपया? 80।